ये देखिए गाइस, यही वो स्लिप सिलेंडर है जिसका वजह से आपका क्लच हार्ड हो जाता है गाड़ी का। मैंने आपको ऑलरेडी इसका वीडियो दिखाया हुआ है। ये देखिए यहाँ पे लगा रहता है, ये जो पोर्शन आप लोग देख पा रहे हो, ठीक से दिखाता हूँ। ये देखिए यहीं पे लगा हुआ रहता है वो स्लिप सिलेंडर। और यहाँ पे ये वाला जो आप लोग देख पा रहे हो, ये देखिए ये हो गया क्लच मास्टर सिलेंडर, जो कि मैंने बताया था डैशबोर्ड के पीछे लगा रहता है। ये देखो यहाँ पे लगा हुआ रहता है, ये जो पोर्शन होल दिख रहा है इस तरह घुसा हुआ रहता है। देखिए गाइस, इसी गाड़ी में क्या हो रहा था, मिस फायरिंग का इशू आ रहा था। इशू क्यों आ रहा था तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इसमें देखिए 4 प्लग लगे हुए हैं, इसमें से 2 प्लग देखिए आपका इरिडियम वाला है, 2 नॉर्मल है। देखिए, और ये सब जो गाड़ी में ये लगाता है, ये भाई साहब ने बोला है कि शोरूम में काम करवाए गाड़ी का। ये शोरूम में ऐसे काम होता है क्या? 2 को प्लग ये ऐसा लगाएगा इस टाइप से और 2 को इस टाइप से लगाएगा, इसीलिए फिर गाड़ी इधर लाइए कमरा। ऐसा काम करने से क्या फायदा? कस्टमर परेशान होकर मेरे पास आया है। ये सब में काम नहीं करना चाहिए ना, ये सब बोल झोल वाला। ये सब हमको अपने आप में खराब होता है, मिस्त्री लगे शर्मिंदा होता है कि काम कैसा करता है लोग। ऐसा काम नहीं करना चाहिए लोगों को, ऐसा बहुत गलत काम है करना। अगर लगाइए तो पूरा सेट ही प्लग लगाइए, सेम लगाइए, अलग अलग मत लाइट डिफरेंट वाला। ठीक है फ्रेंड, यही समझाने के लिए हम कोशिश करते हैं आप लोगों को। काम कीजिए बढ़िया, जो कस्टमर खुश रहे और हम भी खुश रहे, तभी दोनों में तालमेल चलेगा। नहीं तो ऐसे गिजगिज होते रहेगा हमेशा। दुनिया तो गिजगिज के चल ही रहा है, हम लोग दोनों आपस में काहे गिजगिज करेंगे। ठीक है फ्रेंड, अब दिखाइए, आप चिंटू भाई आपको समझाएंगे। ये अभी जो अपने लोग प्लग लगा रहे हैं वो इरिडियम वाला ही प्लग लगा रहे हैं। अब इसमें क्या है, यहाँ पे मिस्टेक आप देख सकते हो कि 4 प्लग में से 2 इरिडियम वाला लगा दिया, 2 आपका बेसिक लगा दिया। जैसे कि ये हो गया इरिडियम वाला पतला पॉइंट, और ये हो गया आपका हैवी वाला, जिस वजह से गाड़ी में मिसफायरिंग का इशू आ रहा था। ये वही गाड़ी है जिसमें अभी मैंने आपको क्लच सिलेंडर का देखिए। अब इस गाड़ी में न्यू स्लिप सिलेंडर लग गया है। यहाँ पे हो गया स्लिप सिलेंडर एंड यहाँ पे हो गया आपका मास्टर सिलेंडर। इससे ब्रेक ऑयल जाता है मास्टर सिलेंडर में, फिर इसके आपका इस पाइप के थ्रू आता है स्लिप सिलेंडर पे। अब जैसे क्या हो रहा था कि इस गाड़ी में इशू आया था कि मिस फायरिंग का और क्लच हार्ड होने का। तो मिस फायरिंग का तो मैंने आप लोग को प्लग के बारे में दिखा ही दिया कि प्लग इसमें देखिए क्या हुआ है, और साथ में आपका जो क्लच हार्ड का इशू था वो आपका स्लिप सिलेंडर एंड मास्टर सिलेंडर। चलिए, होप कि आप लोगों को जानकारी अच्छी लगेगी, और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और फॉलो करें। लाइक कमेंट